नमस्कार, स्वागत है आप सबका हमारे चैनल आयुर्वेद आरोग्य में। मैं डॉक्टर आर.सी. मौर्य, आयुर्वेद मेडिकल अफसर, प्रयागराज, उत्तर प्रदेश से। आज हम बात करेंगे बदलते मौसम की बीमारियां। जैसे ही ऋतु बदलने लगती है, वातावरण में परिवर्तन आने लगता है, एक ऋतु जाती है और दूसरी ऋतु का आगमन होने लगता है, उस समय सामान्य रूप से कई सारी समस्याएं देखने को मिलती हैं। जैसे विषम ज्वर होना, वायरल फीवर होना, सर्दी खांसी जुकाम होना, कॉमन कोल्ड होना, ये समस्याएं आती हैं। आज हम इसी विषय पर बात करेंगे। सिम्टम्स, लक्षण। बदलते मौसम में कुछ लक्षण जो सामान्यतया देखने को मिलते हैं, जैसे फीवर यानी ज्वर का होना, कॉमन कोल्ड यानी सर्दी जुकाम का होना, कफ यानी खांसी का होना, हेडेक या सिरसूल का होना, वीकनेस कमजोरी का होना और वर्टाइगो चक्कर का आना। प्रिवेंशन, बचाव। ऋतुचर्या का पालन करना चाहिए। जैसे शिशिर, बसंत, ग्रीष्म, वर्षा, शरद और हेमंत जैसी जो ऋतुएं हैं, उनके अनुसार आहार एवं क्रियाकलाप होना चाहिए। किस ऋतु में क्या पथ्य है और क्या अपथ्य है, इसकी जानकारी रखने का प्रयास करना चाहिए, जो आसानी से आयुर्वेद शास्त्र या ऑनलाइन यूट्यूब या गूगल पर आप सर्च करके प्राप्त कर सकते हैं। ऋतु संधि में काफ़ी सावधान रहने की जरूरत होती है। जाने वाली ऋतु का आखिरी सप्ताह और आने वाली ऋतु का प्रारंभिक सप्ताह अर्थात ये 14 दिन ऋतु संधि कही जाती है, जिसमें वातावरण के साथ साथ शरीर में बहुत सारे परिवर्तन होते हैं और शरीर वातावरण के अनुसार अपने आप को एडाप्ट करने का प्रयास करता है। यदि यह एडाप्टेशन नहीं हो पाता है तो शरीर बीमारग्रस्त होने लगता है। इससे बचने में योग, व्यायाम और आयुर्वेद बहुत ही सहायक हो सकते हैं। आयुर्वेदिक चिकित्सा। कुछ आयुर्वेदिक औषधियां जैसे संसमनी बटी 2-2 गोली सुबह शाम, आयुष 64 2-2 गोली सुबह शाम, त्रिभुवन कीर्ति रस 2-2 गोली सुबह शाम और महासुदर्शन काढ़ा 50 ml सुबह शाम बराबर पानी में मिलाकर लेना काफ़ी लाभकारी रहता है और बदलते मौसम में होने वाली परेशानियों में अच्छा लाभ होता है। धन्यवाद।